तो मेन बात करते हैं लद्दाख के बजट की और लद्दाख के रूट प्लान की। Hey guys, welcome back to my channel. I hope you guys doing absolutely fine. तो आज मैं निकल चुका हूँ संडे राइड पर और मैं थोड़ा सा लेट हो चुका हूँ। 7:30 हो रहे हैं और मैं लेट हो गया हूँ। देखना होगा हम कब तक पहुँच पाएंगे। तो मैं वही जा रहा हूँ फरीदाबाद गुड़गांव वाले रोड पर। लेट में इसलिए हुआ क्योंकि मैं रात को सो नहीं पाया था। सो इसलिए नहीं पाया था क्योंकि मैं एक्साइटेड ज़्यादा हो गया था इस राइड को लेकर के। और मैं आपको बता दूं बीच में रुक के कि ये बन रहा है स्टेडियम, यहाँ राजा नाहर सिंह स्टेडियम, ये है रोज गार्डन, हमारे फरीदाबाद का पोज एरिया है, मतलब खेल परिसरों में से एक है। इधर स्विमिंग पूल है और ये सामने गोल्फ कोर्स है। इधर से रोड गुड़गांव और फिर आ रहा पाली सोना। सनराइज हो रहा है इधर। उन्हें तो गेम करना मिलता है। लेकिन मैं वापस आ रहा हूँ क्योंकि सारे सुपर बाइकर ना यहाँ तक आ चुके हैं, तो यहाँ से यही मुझे चाहिए था। मैं आपको बताऊं कि यहाँ से मैं उनके साथ ज्वाइन कर सकूँ। पब्लिक अपनी तो आवाज़ भी नहीं निकल रही है। यहाँ एक से एक सुपर बाइक आई हुई है, मस्त झक्कास। तो जी संडे राइड पे आ तो गए लेकिन पता नहीं चल रहा है करना क्या है। इतनी बाइकों को देख के ना मेरा तो दिमाग बंट है। ये देखो मेरे पीछे सारे सुपर बाइकर खड़े हैं, सारे, और बाइक लड़की खड़े हैं चिच्छी। और हम यहाँ जस्ट, मुझे यहीं मिलना था इनसे। मुझे पता था अगर मैं जल्दी आता तो मैं इनसे नहीं मिल पाता, क्योंकि जब मैं आता तो मैं उधर चला जाता और ये फिर इधर आ जाते। जब मैं उधर जाता तो ये फिर इधर जा रहे होते, तो इसलिए मुझे मिलता नहीं कोई भी सुपर बाइकर नहीं मिलता। इसलिए मैं थोड़ा सा लेट भी हुआ था। मुझे पता था थोड़ा लेट आने में यहाँ फ़ायदा होगा। अब इनके साथ ज्वाइन करूँगा वहाँ तक। अपन भी निकल चुके हैं पीछे मोटर व्हीलिंग करने के लिए। अगर हाथ आए तो ठीक है, नहीं है अपने तो अपन तो पीछा करेंगे नहीं। उनके पास महंगी बाइकें हैं, तेज चला रहे हैं, निकल के भाई तो मैंने सोचा भी पर साथ साथ चलेंगे भाई, पर वो हाथ में आने वाले हैं। हम अपनी राइड पे आए हैं। सुपर बाइक तेल लेने के बाद हाथ नहीं आ रही है, हम करेगा, इसलिए हम अपनी राइड करते हैं भाई। हम अपनी राइड को एंजॉय करते हैं। आगे चल के अगर कोई मिलता है ठीक है, नहीं तो हम अपनी स्वयं राइड को एंजॉय करेंगे, ठीक है। तो भी ना तो कोई सुपर बाइक अपने हाथ आया है और आ भी जाता तो क्या कर लेते बाइकर कैसे ना, मोटे कैसे, क्या बाइक खड़े भी नहीं हो। ये मैं घाटा से वापस जा रहा हूँ। टाइम हो रहा है 9। और जब भी मैं कोशिश करता हूँ कि कोई किसी को शूट करने की, या तो मैं इधर होता हूँ या वो उधर होते हैं। मैं जब इधर होता हूँ तो वो इधर होते हैं, तो मैं किसी के साथ ज्वाइन नहीं कर पा रहा हूँ। अपना चलते हैं कहीं वहाँ बैठ के आराम से लॉगिंग करेंगे। अपनी बीच चाहिए है गाइस। तो मैं आ चुका हूँ अपने संडे राइड कंप्लीट करके। जैसी भी रही, जो भी रही, मुझे भी नहीं पता मैंने उस पूरी राइड में क्या बोला, आपको क्या दिखाया। तो मेन बात करते हैं लद्दाख के बजट की और लद्दाख के रूट प्लान की। रूट प्लान मीन्स कि आप किधर से जाना प्रेफर करते हो, या आप बाइक से जा रहे हो, दिल्ली से जा रहे हो। अगर पहली बार कर रहे हो
तो अब मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप श्रीनगर से जाएँ। श्रीनगर से इसलिए जाएँ क्योंकि श्रीनगर से आप धीरे धीरे ऊपर चढ़ेंगे, मीन्स हाई एल्टीट्यूड पे आप धीरे धीरे चढ़ेंगे। अगर आप मनाली से जाते हैं तो मनाली से आप एकदम हाई एल्टीट्यूड पे आ जाएंगे, जिससे आपको ऑक्सीजन में दिक्कत हो सकती है। इसलिए अब अगर आप बाइक राइड कर रहे हैं, सर्किट पूरा करना चाहते हैं, तो आप श्रीनगर से जाइए। पहले जम्मू, श्रीनगर, फिर आप कारगिल से लेह से फिर आप लेह पूरा घूम के, लेह में भी बहुत अच्छी जगह है। वहाँ पर मैग्नेटिक हिल है, नुब्रा वैली है और 3 डेट वाला स्कूल भी है। बहुत सारी चीज़ें हैं, पेंगोंग लेक है, जिसकित है और बहुत सारी वहाँ मोनेस्ट्री हैं जो घूमने लायक हैं। आप श्रीनगर से जाएंगे तो आपको 4 दिन लगेंगे लेह पहुँचने में, मिनिमम है इतना। तो मैक्सिमम भी 4 ही होते हैं। आप 3 दिन में भी मनाली से भी जा सकते हैं वाया चंडीगढ़, फिर मनाली से फिर सरचू से फिर लेह। तो ये हो गया आपका रूट प्लान। जो आप पूरा सर्किट पूरा करेंगे तो आपका पड़ेगा अप्रोक्स 3000 किलोमीटर। अब आ जाते हैं प्रिपरेशन की, आपको क्या क्या चीज़ चाहिए। मेन सबसे पहले अगर आपके पास प्रॉपर राइडिंग गियर्स हैं, मीन्स राइडिंग जैकेट, राइडिंग पैंट और राइडिंग शूज़ और हेलमेट, ग्लव्स वगैरह ये होने ज़रूरी है। अगर आपके पास राइडिंग जैकेट नहीं है तो आप कोई भी लेदर की जैकेट या कोई भी पहन के जा सकते हैं। और रही बात बाइक की, बाइक आप कोई भी 100 सीसी से ऊपर बाइक ले जा सकते हैं, सारी जाती हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि कोई हैवी बाइक जाएगी या बुलेट ही जाएगी, आप कोई सी बाइक लेके जा सकते हैं। हम भी गए थे, हम 3 बंदे गए, 2 बुलेट थी, एक क्लासिक 350 थी, एक बुलेट 350 थी और एक FZ थी। तो उससे भी हमने करा, हमें 10 दिन लगे। लद्दाख के दिनों की बात करें, मतलब आप कितने दिन में ट्रिप को पूरा कर सकते हो, तो वो मैं आपको बता दूँ। मिनिमम तो है 10 दिन, 10 दिन तो लगेंगे ही लगेंगे। और मैक्सिमम आप 12 दिन लेके चलना, क्योंकि अगर आप प्लान करके चलोगे तो प्लान एग्जीक्यूट नहीं होता, क्योंकि वहाँ के वेदर का नहीं पता, रूल्स का नहीं पता, कभी भी कोई भी रोड बंद कर देते हैं, लैंडस्लाइडिंग हो जाती है। तो इसलिए आप मैक्सिमम 12 डेज़ तो लेकर चलें। और रही बात डॉक्यूमेंट्री की, आपके बाइक के प्रॉपर पेपर होने चाहिए, RC और PUC और इंश्योरेंस और आपका ड्राइविंग लाइसेंस। अगर आप अपनी बाइक ले जा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप कज़न की लेके जा रहे हैं तो आपको एक NOC लेटर बनवाना पड़ेगा, इसकी आपको ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि हाई पासेस पे वहाँ जाने नहीं देते। हाँ, एक लद्दाख में उन्होंने फंडा बना रखा है, उनकी बाइक लेके जाओ, उनकी किराए की उनकी मोनोपोली चलती है वहाँ पर कि अगर आप अपनी बाइक नहीं लेके आओ तो आप हमारी रेंट की बाइक लेके जाओ। खासकर से खारदुंगला पे ऐसा होता है, खारदुंगला पे ऊपर नहीं जाने देते। हमें भी रोका था पर हम जैसे तैसे करके वहाँ से निकल। लगेज की बात करें तो आप लगेज कितना लेके जाओगे वहाँ, आपके लिए 4 जोड़ी कपड़े बहुत हैं। मीन्स आप क्योंकि राइड ही करना है वहाँ, आपको टाइम ही नहीं मिलेगा कि आप कुछ कपड़े वपड़े पहनो और इधर उधर जाओ। 1-2 दिन का टाइम मिलेगा। और रही बात बजट की, बजट ही सब कुछ मैटर करता है इसके लिए। बजट रहेगा, अगर आप 2 जने जा रहे हैं तो पर डे के हिसाब से आपको 3 से 4 हज़ार रुपये खर्चा आने वाला है। मीन्स उसमें पेट्रोल भी आ जाएगा, होटल्स भी आ जाएंगे, खाने का भी आ जाएगा और ओवरहेड्स के खर्चे भी आ जाएंगे सारे। जिस दिन आप राइड कर रहे हैं उस दिन आपके लगेंगे, जिस दिन आप राइड नहीं कर रहे उस दिन बच जाएंगे। सो इसलिए लद्दाख का बजट इतना ही है। हाँ, और अगर आप दिल्ली से हैं तो राइडिंग गियर्स आप करोल बाग से परचेज कर सकते हैं। राइडिंग गियर्स हो गया, आपके लगेज कैरियर हो गए। दुकान है टफिन के नाम से, का एड्रेस लिख दूंगा डिस्क्रिप्शन में। लगेज के बैग जो होते हैं वो बहुत इकोनॉमी रेट पे आपको मिल जाएंगे। 1000 रुपये का, 1000 से 1200 रुपये का आपको लगेज कैरियर मिलेगा। सैडल बैग मिल जाएंगे 800-900 रुपये के। टैंक बैग चाहिए तो आपको टैंक बैग भी मिल जाएगा 500-600 रुपये का। तो ग्लव्स भी मिल जाएंगे आपको, सब चीज़ वहाँ से मिल जाएगी। मैं लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप देख लेना। और वो भी देख लेना जो चीज़ें मैंने सारी यूज़ करी हैं राइडिंग के दौरान, जो चीज़ें यूज़ करी हैं वो आप देख लेना मेरे व्लॉग्स में। जो सैडल बैग है, टैंक बैग है, जो भी चीज़ें हैं, हेलमेट है, हेलमेट भी मैं वहीं से लेके आया था। तो आप सारी चीज़ देख सकते हैं और लद्दाख आप जा सकते हैं अच्छे से। और लद्दाख जाने का सही टाइम है मई-जून से आप जाएं, मई, जून, जुलाई, अगस्त तक जाएं, अच्छे से जाएं और आप खूब एंजॉय करेंगे। और हाँ यार, अगर यहाँ तक वीडियो को देख लिया ना तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि सब्सक्राइब नहीं करते, इसलिए नहीं करते कि अभी इसकी वीडियो पे क्या व्यूज़ आ रहे हैं और सब्सक्राइबर भी कितने हैं इसके। तो जब तक आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मैं आगे कैसे बढ़ूँगा। तो इसलिए यार प्लीज़ यार चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर दिया करो, वीडियो को लाइक कर दिया करो और कमेंट ज़रूर करना मेरे वीडियो पे। जैसा भी जो भी आपको कमेंट करना है, जितने व्यूअर्स हैं मेरे, सब कमेंट करना ज़रूर, क्योंकि कमेंट से क्या होता है, कमेंट और लाइक से वीडियो रैंक करती है। इससे मुझे ये फ़ायदा होगा कि वीडियो रैंक करेगी, आगे जाके आगे रिकमेंडेड होगी सबके लिए। बस इतना ही कहना था। प्लीज़ यार सब्सक्राइब जरूर करना, जिन्होंने कर रखा है वो मत करना, जो नए हैं प्लीज़ वो सब्सक्राइब जरूर करना। तो इसी नोट पर करते हैं वीडियो क्लोज। थैंक यू मेकिंग पार्ट ऑफ डे। आई सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग। बाय, लव यू, टेक खुदा हाफिज़, फॉलो योर ड्रीम्स। जाओ फॉलो करो और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करो और चैनल को भी सब्सक्राइब करो।